ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਕੁਲਦੀਪ ਕੌਰ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਮੀਡੀਆ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿ ਆਪਣੇ ਕੀਮਤੀ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਮਾਂ ਕੱਢ ਕੇ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ ਹਨ। ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਾਂਗੀ ਕਿ ਅੱਜ ਦਾ ਸਾਡਾ ਜੋ ਮਕਸਦ ਹੈ ਇਸ ਮੀਟਿੰਗ ਦਾ, ਦਿਸ਼ਾ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਦਿਸ਼ਾ ਟਰੱਸਟ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਮੁਹਿੰਮ ਚਲਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਸਾਡਾ ਇਹ ਉਪਰਾਲਾ ਹੋਵੇਗਾ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਹਰ ਇੱਕ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਪੱਧਰ ਦੇ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਮੀਟਿੰਗਸ ਰੱਖਾਂਗੇ ਜਿਸ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਦੇਣ ਦੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਪਰਾਲੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਤੋ ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਵੀ ਇਸ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਕਲਮ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਵਿਚਾਰ ਹਨ ਸਭ ਜਗ੍ਹਾ ਸਾਰੇ ਹਰ ਇੱਕ ਘਰ ਘਰ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚਣਗੇ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਜਿੰਨੀ ਸਾਡੀ ਮਤਲਬ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਹੋ ਸਕੇ ਹਰ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵੱਖ ਵੱਖ ਸਕੂਲਾਂ ਕਾਲਜਾਂ ਹੋਸਪਿਟਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਦਿਵਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਤਲਬ ਹੈਲਪ ਕਰਾਂਗੇ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੀ ਡਾਕਟਰ ਰਿੰਮੀ ਸਿੰਗਲਾ ਜੀ। ਡਾਕਟਰ ਰਿੰਮੀ ਸਿੰਗਲਾ ਜੀ ਇਸੇ ਨਾਲ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਡਾਕਟਰ ਰਿੰਮੀ ਸਿੰਗਲਾ ਜੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨੇ। ਡਾਕਟਰ ਰਿੰਮੀ ਸਿੰਗਲਾ ਕਿਸੇ ਜਾਣ ਪਹਿਚਾਣ ਦੇ ਮੁਹਤਾਜ਼ ਨਹੀਂ। ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਮੈਂ IVY ਹਸਪਤਾਲ ਦੀ, ਤਾਂ ਜੱਚਾ ਬੱਚਾ ਵਿਭਾਗ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਜੇਕਰ ਗਾਇਨੀਕੋਲੋਜਿਸ ਦੇ ਬਤੌਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਦੇਵਾਂ, ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਹੀ ਕੋਈ ਐਸਾ ਕੇਸ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਉਲਝੇ ਤੋਂ ਉਲਝੇ ਹੋਏ ਕੇਸ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸੁਲਝਾਇਆ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਇਸ ਸਮੇਂ ਰੈਡੀਸਨ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਹਸਪਤਾਲ ਹੈਗਾ ਲਾਂਡਰਾ ਰੋਡ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਉੱਥੇ ਆਪਣੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਟਰੱਸਟ ਦੇ ਚੇਅਰਪਰਸਨ ਨੇ। ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਆਰਦੀਪ ਰਮਨ, ਕਿਸੇ ਜਾਣ ਪਹਿਚਾਣ ਦੇ ਮੁਹਤਾਜ਼ ਨਹੀਂ। ਤੁਸੀਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕਿ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਗਾਇਕਾ ਅਤੇ ਸਿੰਗਰ ਨੇ, ਲਿਸ਼ਕਾਰਾ ਫੇਮ ਹੈ। ਲਗਾਤਾਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਸ਼ਕਾਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਅਤੇ ਲਗਭਗ ਹਰ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੀ ਜੀ ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ, ਮੈਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ। ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਸੋਚ ਆ, ਇਸ ਸੋਚ ਦੇ ਚੱਲਦੇ ਹੋਏ ਦਿਸ਼ਾ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਮੁਹਿੰਮ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਖੁਦ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਓਨੀ ਦੇਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨਾ ਹੰਡਾਈ ਹੋਵੇ। ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੈਂ ਖੁਦ ਹੰਡਾਈਆਂ ਜਦੋਂ ਮੋਹਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਰ ਰੱਖਿਆ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਤੋਂ 20 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੀ, ਤਾਂ 20 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਨੌਕਰੀ ਲੈਣ ਦੇ ਲਈ ਦਰਬ ਦਰ ਦੇ ਧੱਕੇ ਖਾਣੇ ਪਏ। ਧੱਕੇ ਸ਼ਬਦ ਕਹਿਣਾ ਬੜਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਸੱਚਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੀਤਦਾ ਏ, ਤਾਂ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਦੁੱਖ ਹੈ, ਉਹ ਦਰਦ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਸਹਿਣਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੁਆਲੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਵੀ ਹੋਵੇ, ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹਰ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਹੋਵੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੈਪੇਬਲ ਵੀ ਹੋ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਨਾ ਮਿਲੇ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਦੁੱਖ ਉਸਨੂੰ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਐੱਮ ਏ ਪੰਜਾਬੀ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲੁਧਿਆਣਾ ਤੋਂ ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਇੱਥੇ ਮੋਹਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਪਹੁੰਚੀ, ਤਾਂ ਆਪ ਨੌਕਰੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਕਈ ਦਫ਼ਤਰਾਂ ਦੇ ਚੱਕਰ ਕੱਟੇ, ਰਿਜ਼ਿਊਮ ਦਿੱਤੇ, ਲੇਕਿਨ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਨਾ ਮਿਲਿਆ। ਕਈ ਵੇਲੇ ਹਾਲਤ ਇਹ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਅੱਗੇ ਇਹੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੀ ਸੀ ਕਿ ਭਾਵੇਂ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਨੌਕਰੀ ਮਿਲ ਜੇ। ਐੱਮ ਏ ਪੰਜਾਬੀ ਕੀਤੇ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਮੇਰੀ ਸੋਚ ਇਹੀ ਸੀ ਕਿ ਬਤੌਰ ਕੇਅਰ ਟੇਕਰ ਕਿਉਂ ਨਾ ਭਾਵੇਂ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਸਟੈਂਡ ਹੋ ਜਾਵਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹਾਂ। ਆਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਮੇਰੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਸੀ, ਗਟਸ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹਾਂ। ਉਸੇ ਸੋਚ ਦੇ ਚਲਦੀ ਹੋਈ ਮੈਂ ਇੱਕ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਲੈਵਲ ਤੋਂ ਇੱਕ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਕਿਵੇਂ ਵਧਾਂ। ਸੋ ਹੁਣ ਜਦੋਂ 20 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਖੇਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, DD ਨੈਸ਼ਨਲ ਲਈ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਪੰਜਾਬੀ ਜਾਗਰਣ ਲਈ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਅਤੇ ਹੋਰ ਨਾਮੀ ਜੇਕਰ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਮੀਡੀਆ ਅਦਾਰਿਆਂ ਦੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕੀਤਾ। ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਖੁਦ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਦਿਸ਼ਾ ਜਦੋਂ ਤੋਂ ਹੋਣ ਦੀ ਆਈ ਹੈ, ਹੋਂਦ ਵਿੱਚ ਆਈ ਹੈ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਬੈਠ ਕੇ ਆਪਸ ਵਿੱਚ, ਰਮਨ ਮੈਮ, ਰਿੰਮੀ ਸਿੰਗਲਾ ਜੀ, ਸਾਰੀ ਮੇਰੀ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਟੀਮ ਆ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਇਕੱਠੇ ਬੈਠੇ, ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਮੈਮ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸੁਝਾਵ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਇਹ ਕੱਢੀ ਕਿ ਅੱਜ ਦਾ ਸਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਡਿਜੀਟਲ ਮੀਡੀਆ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਸਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਬਣ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਤੁਰਦੇ ਹਾਂ, ਹਲੇ ਬੜੀ ਔਖੀ ਗੱਲ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਨੌਕਰੀਆਂ ਦੇ ਦਾਂਗੇ, ਪਰ ਨੌਕਰੀਆਂ ਨਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਦੇਣੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਜ਼ਰੀਆ ਜ਼ਰੂਰ ਬਣ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਜ਼ਰੀਆ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ ਵੀ ਬਣ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਤਾਕਤ ਹੈ, ਉਹ ਕਲਮ ਹੈ, ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀ ਇਸ ਮਨੋਰਥ ਨੂੰ, ਸਾਡਾ ਜੋ ਉਦੇਸ਼ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਮੈਂ ਦਰਦ ਹੰਡਾਇਆ ਉਹ ਸਾਡੀਆਂ ਹੋਰ ਕੁੜੀਆਂ, ਸਾਡੀਆਂ ਹੋਰ ਬੱਚੀਆਂ, ਸਾਡੀਆਂ ਹੋਰ ਭੈਣਾਂ ਅਤੇ ਹੋਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਔਰਤਾਂ, ਉਹ ਨਾ ਹੰਡਾਉਣ। ਇੱਕ ਔਰਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਔਰਤ ਦੇ ਲਈ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦੁਖਾਂਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਆਰਥਿਕ ਆਜ਼ਾਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਜਦੋਂ
उस औरत ने अपने किसी भी निजी खर्चे दे लई किसी तो पैसा मंगना तो हाथ अड्डना जिहड़ा हैगा बहुत औखा हुंदा। किसी भी औरत नूं किसी दे अगे हाथ ना अड्डना पवे, अपने पैरां ते आप खड़ी होवे। इस दे चलदे होए असीं दिशा रुजगार मुहिम नूं लैके आए हाँ। यह मुहिम किस तरीके नाल काम करेगी थोड़ा जिहा वेरवा तुहानूं रमन भी इस दे बारे सारी जानकारी देणगे, पर नाल दी नाल मैं खुशी सांझी करांगी क्योंकि मैनूं खुशी है कि असीं जदों चले सी तां बहुत लोग कहिंदे ने कि तुहाडा मजाक वी उड़ाउंदे ने। मैनू लोगों के ये जिहड़ियां चीज़ां सुनन नूं भी मिलियां कि हुण इह नौकरियां देणगे, है ना। एक संस्था 8-10 जिहड़ियां लेडीज़ लैके आ गई है ते हुण इहनां ने एडे पद्धर ते वड्डे पद्धर ते कह रहे ने कि असीं रुजगार देवांगे। हासा कर मजाक उड़ाउण वाले जिहड़े हैगे ने, हसण वाले जिहड़े लोग ने, वो बहुत आद दे विच सी, पर बहुत घट लोग ने जिहड़े तुहाडे वर्गे साथी साडे नाल खड़े ने, साडी इस मुहिम दे विच खड़े ने। ते खुशी की गल ये है कि दो बच्चों नूं पिछले दिन ही 4 दिन पहले असी पटियाला तों प्रेस कॉन्फ्रेंस की सी, मीडिया के राही एक असी अपनी वेब बनाई सी कि असी रुजगार मुहिम नूं लैके आ रहे हैं, तो जिस दे चलते हुए दो बच्चों जिहड़ी नौकरी दे दित्ती गई आ। मैं तुहानूं सारयां नूं दस्सिया कि असी अपने लिंक्स यूज़ करांगे, रमन दे बहुत अच्छे लिंक्स ने, बिकॉज ऑफ एक फेम है, एक चेहरा है, इन्हां नूं पता है, इन्हां दे बहुत लिंक्स ने। डॉक्टर रिमी दे एडे वड्डे अहुदे दे उत्ते रहे ने, कुलदीप कौर नर्सिंग सुपरिटेंडेंट ने, हज़ारां ही कुड़ियां ने इन्हां दे अंडर जिहड़ा हैगा काम किया। हर एक महिला जिहड़ी साडे ट्रस्ट दे विच अपने आप दे विच बड़ी सक्षम आ ते चंगे लिंक्स उहनां दे हैगे ने। असी अपने लिंक्स दे राहीं जिहड़ियां नौकरियां प्रोवाइड करांगे, बाकी मीडिया दे राहीं, एक डिजिटल मीडिया दे राही जी आवाज़ उठानी हो तुसी उठानी आ। दो बच्चों जी है दिशा रुजगार मुहिम के राही जी नौकरी मिल चुकी है। जी रुजगार थोड़ी मुहिम हैगी है, किस तरीके का जो है रुजगार मुहैया कराओगे, किमें जो है उन्होंने कराओगे? थोड़ा जा रमन तुहानू इस बारे जानकारी दिंदी है, पर दो बच्चों का मैं तुहानू दस देवां कि जिहड़े दो बच्चों असी प्लेसमेंट दवाई है उन्होंने एक नौजवान, हालांकि असी गल की सी कि लड़कियां नू नौकरी दवावांगे, पर सम हाउ किसी लड़के का मैनू रोपड़ तो कॉल आई, उन्होंने कितने यूट्यूब तो पढ़िया कि असी रुजगार दवा रहे हैं, तो कहन लग्या कि मैडम प्लीज़ मेरी भी तुसी मदद करो कि जेकर तुसी होरां नू कुड़ियां नू नौकरी दवांदे जेकर मेरी भी कितने। मैं उन्होंने कहा कि तुसी अपना रिज्यूम भेज दो। मैं तीन जगह पर अपने लिंक्स के उन्होंने सेंड किया, तो सम हाउ दुआबा ग्रुप ऑफ कॉलेज के उन्होंने जी नौकरी मिल गई। इस तरीके एक लड़की की डाटा एंट्री के तौर पर जी नौकरी होगी। असी इस मुहिम में किमें लोगों तक लैके जावे यू रमन दसनगे, फिर डॉक्टर रिमी सिंगला भी सारी जानकारी देंगे। हाँ जी, पहला तो सारे मीडिया कर्मियों का मैं बहुत बहुत स्वागत करती हाँ कि तुसी अपना कीमती समा सानू दिता, इन्ने बिजी शेड्यूल चो निकल के साड़ी मुहिम का जिहड़ा हिस्सा बने हो, तो थोड़ा बहुत बहुत थैंक्स करते हैं, तो वैलकम करते हैं अपनी दिशा ट्रस्ट वालों। जिवें कि हरदीप जी ने दसिया कि दिशा वूमेन वैलफेयर ट्रस्ट जिहड़ी है हमेशा कुड़ियों के लिए कुछ ना कुछ करती आई है, भावें एसिड विक्टम कुड़ियों की गल होवे, फिर बेरोज़गार कुड़ियों की गल होवे, फिर उन्हां कुड़ियों की गल होवे जिन्हां के हत्थां दे विच कोई हुनर है पर उन्हां कोल कोई प्लेटफॉर्म नहीं है। सो दिशा वूमेन वेलफेयर ट्रस्ट ने उन्होंने हमेशा एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराया, साइकिलों की वंड की है, सिलाई मशीनों की वंड की है, असी फाइनैशियली हैल्प भी उन्होंने कुड़ियों की है जो कि एसिड विक्टम कुड़ियाँ सी, ते होर भी किसी तरह की जिस कुड़ी भी साड़ी हैल्प की जरूरत सी असी की है। सो मैं गल करांगी दिशा रुजगार मुहिम है ना, सो ये एक अजिही मुहिम असी लैके चले हाँ जिदे विच असी उन्हां कुड़ियां उन्हां मेरियां भैणां की हैल्प करांगे जिन्हां कोल हुनर है, कला है, तो योग्यता है पर एक प्लेटफॉर्म नहीं है, उन्होंने को असी पहुँच करांगे, उन्होंने रिज्यूम कलैक्ट करांगे, जिस भी मेरी भैन की जिस भी मेरी बच्ची की जिहड़ी योग्यता होएगी वो मुताबक उन्होंने असी जॉब दवावांगे। हुण तुसी जानना चाहोगे कि जॉब जिहड़ियां मिलनगियां किदां, है ना, क्योंकि असी कोई सरकारी अहुदियां ते नहीं बैठे, जां फिर इदां कह लईए किसी बहुत ऐसे अहुदे ते नहीं बैठे कि साडे कोल बहुत वड्डी पावर है कि असी उन्हां बच्चों नूं जॉब जिहड़ी प्रोवाइड करावांगे। सो इहदे लई असीं कैंप जिहड़े ऑर्गनाइज़ करावांगे, रोज़गार मेले लावांगे पिंड पद्धर दे उत्ते, ब्लॉक लैवल तक, ग्राउंड लैवल ते असीं काम करांगे, उस पिंड दे विच असीं जाके जिहड़ियां कुड़ियां उन्हां दे रिज्यूम कलैक्ट करांगे, जे किसी दी कुड़ी दी योग्यता जिहड़ी है पढ़ाई लिखाई दे विचों माहर है उहनूं उस लैवल तक असीं लैके जावांगे, जां फिर जिहड़ी मेरी भैणां जिहड़ियां हत्थां नाल काम करदियां जिवें अचार बनाउणा, दरियां बुणना, होर बहुत सारे काम हुंदे ने जो कि घरेलू ने जिहड़ियां बाहर निकल के काम नहीं कर सकदियां, घर बैठ के काम कर सकदियां। सो असी उन्हां सारयां दे रिज्यूम कलैक्ट करांगे, उस तों बाद असी एफिलेटिड जिहड़ियां कंपनीज़ ने, कारपोरेट कंपनीज़ ने, जां फिर पंजाब सरकार दे जिहड़े अदारे ने जो कि गृह उद्योग नूं प्रोत्साहित करदे ने, उन्हां सारयां दे नाल असी गल्लबात करके उन्हां नूं जिहड़े ओह रिज्यूम्स ने उत्थे डिवाइड करांगे, फिर जिद्दां सानूं उत्थों कोई जवाब आएगा उस मुताबक जिहड़ी असी उस बच्ची नूं जां मेरी भैण नूं जिहड़ा एक
जॉब जी असं दवा की कोशिश करा। देखो एक मुहिम जी असं लैके चले है तो बहुत मुश्किल है क्योंकि अज के समय के कंपीटिशन इन्ना हार्ड है, हर एक बंदे दे अंदर हुनर है ना। मैं अपनी गल करा, तुसी सारे खड़े हो, तुहाडे विच भी कोई ना कोई हुनर है। सो इन्ने कंपीटिशन दे विचों, इन्ने टफ टाइम दे विचों असी ये जिहड़ी मुहिम लैके चले हैं, साडे लई भी एक बहुत टफ टास्क हैगा। बट जदों मेरी भैन हरदीप, डॉक्टर रिमी सिंगला जी, कुलदीप जी, साडी कुड़ियां दी कहिंदे यूनिटी है ना, पावर है ना, औरत ते कल्ली नहीं माण, जदों इन्नियां इकट्ठियां हो जाण फिर तां एक कहिंदे तूफान ही आ जांदा है ना, एक वाव रोला जिहा चल जांदा हैगा। मकसद सेवा भावना ही है जां कुछ समथिंग जिवें कुछ ਜਿਹਨੂੰ ਜੋਬ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹੋ ਉਹਦੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਚਾਰਜ ਕਰਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਕੁਝ? ਨਹੀਂ, ਐਦਾਂ ਦਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੈ ना, बिल्कुल भी साढ़े वालों एक रुपया भी ये जोड़ा गया असं चार्ज नहीं करा। जी टोटली ये फ्री ऑफ कॉस्ट जी मुहिम होगी, लेकिन जोड़ा एक प्लेटफॉर्म जो नौकरियां लैन वाल और नौकरियां देन वाले दे करना, ये सिर्फ एक दिन का कम नहीं आ। इट विल टेक बहुत ज़्यादा दिन लग जाने, महीनों के महीने लग जाने, कई साल लग जाने ने, क्योंकि हो सकता है क्योंकि एक जगह पर सानू जाके, मैं किसी असी कही कि असी जाके किसी नाल दे पिंड दे विच जिहड़ा हैगा रुजगार मेला लगा दिता। ट्रस्ट वालों सेवा भावना नाल सेवा भावना काम करा, पूरी सेवा भावना। हुण डॉक्टर रिमी सिंगला जी तुहानू अपने विचार दसणगे इस मुहिम दे बारे कि उह की सोचदे ने और किस तरीके दे नाल साडे नाल खड़े ने, किवें अगे लैके चलणगे। सब तो पहला तो सत श्री अकाल सबनों जिहड़े मीडिया पर्सन अज दी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस आए ने। मैं बेसिकली हरदीप नू ऑलमोस्ट पिछले 17-18 साल तो जानती हाँ, तो दिशा ट्रस्ट जिहड़ा सी शुरू किया सी अज तो ऑलमोस्ट 11-12 साल हो गए हरदीप आपां नू जाने। बिल्कुल, तो उहदी मैं काफ़ी इन्हां दे नाल हरदीप नाल जिन्ना कु मेरे तो हो पाँदा है, मेरे थोड़ा बिजी शेड्यूल दे विचों मैं उन्हां दी हैल्प जरूर करदी हाँ। तो जिहड़ी इहने मैनू कल फोन किया कि मैडम आपां रोज़गार मुहिम दा एक थोड़ा जिहा तुहाडे वल्लों भी मैनू हैल्प चाहीदी है, मेरा जिवें अपना हॉस्पिटल हैगा, तो मैं इन क्या, मैं क्या चलो मेरे हॉस्पिटल जिम्मे वैकेंसी हैगी है, कुछ हैगी है तो आप अपनी कुड़ियों ही एडजस्ट करांगे। सब तो पहला जिम्मे किसी ने कोई स्टाफ नर्स की पोस्ट रखी हुई है, किसी ने डाटा एंट्री है, कोई रिसेप्शनिस्ट है, कोई अकाउंटेंट है, तो कम से कम हॉस्पिटल के विचों देखो स्टाफ आता जाता रहता है, तो एटलीस्ट अपने वालों मैं ये कॉन्टैक्ट्स अपने यूज़ कर सकती हाँ कि उन्होंने असी नौकरी दे सकते हैं। इस तो इलावा हूँ जो मोहाली के नामी हॉस्पिटल्स हैं तो ऑलमोस्ट सबना कॉन्टैक्ट साढ़े है, मैंने इतने मोहाली के ऑलमोस्ट 20 साल हो गए इतने मैंने प्रैक्टिस करती हूँ, तो जिन्हें भी बड़े हॉस्पिटल है या छोटे हॉस्पिटल सब के नाल एचआर के नाल साढ़े कॉन्टैक्ट्स है, तो एटलीस्ट जिहड़ियां एजुकेटिड गर्ल्स है, स्टाफ नर्स है, होर है, उन्हों की एटलीस्ट वी कैन गिव अ हैल्प कि उन्होंने असं अपने वालों एक हैल्प दे सकते हैं थ्रू माई ट्रस्ट कि हाँ दिशा ट्रस्ट वालों कि असं उन्होंने उत्थे ज्वाइन करा सकते हैं। वड्डे पद्धर ते देखो जिहड़ी हैगी मेरे लिए हमेशा, वैसे तो असी जिहड़ा हैगा सब तो वड्डी मैनू, क्योंकि मैं जदों किसी औरत नू इह देखदी आ ना कि वी कोई भी जिहड़ी औरत आ उहदे कोल जिहड़ा हैगा रुजगार नहीं आ, तो मैं यही हुंदा हैगा हमेशा कि मैं अपने ट्रस्ट के नाल मिलकर उन्होंने कोई ना कोई असी काम शुरू करवा दईए जां किसी ना किसी तरीके जिहड़ी हैगी उन्हां कुड़ियां दी मदद की जाए। पिछले डाटे की जेकर गल मैं करा तो लगभग 100 to 125 कुड़ियां नूं जिहड़ा असी पूरे पंजाब भर दे विच एडजस्ट करवाया। मनीषा गुलाटी दे कोल भी जिहड़े लाइक घरेलू हिंसा के केस हुंदे ने, बहुत सारे केस असी उन्हां दे कोल लैके गए, असी रैफर किए ने कि जिहड़ियां कुड़ियां सानूं पता हुंदा, जिहड़ियां आपां बीइंग अ औरत इक औरत नूं चंगी तरीके नाल पहचान लैंदी है कि इत्थे मुंडा गलत जां इत्थे कुड़ी गलत आ। लेकिन हमेशा ही यह कह देना कि सिर्फ हर जगह पर औरत ठीक आ, असं ये भी नहीं कहते कि हर जगह पर औरत ठीक हुंदी आ, किते ना किते जिहड़ी हैगी औरत दी भी गलती हो सकती आ, पर जिहड़ियां घरेलू हिंसा का शिकार हुई कुड़ियां उन्हां नूं भी असी जिहड़ा हैगा पहुँचाया हैगा, उन्हां दे केस जिहड़े अगे मनीषा गुलाटी चेयरपर्सन जिहड़े साढ़े पंजाब दे उन्हां दे कोल लैके गए। इस तो इलावा जिहड़ियां एसिड विक्टिम्स कुड़ियां, तुहानूं पता होएगा पिछे जे काफ़ी कुड़ियां नूं असी जिहड़ा हैगा कहिंदे ने कि पैसा हर इंसान दे सकदा, पैसा किसी नूं दे के उहदी मदद कोई भी कर सकता, जिहदे कोल पैसा है उन्हें किसी की मदद कर दित्ती, ये मतलब सौखा काम आ। औखा टास्क की आ, औखा काम की आ कि वह लड़की जिहड़ी लड़की एसिड विक्टिम आ जिहदे चेहरे नूं बुरी तरीके दे नाल समाज दे शरारती आंसरां वल्लों जला दिता गया, उस लड़की दे अंदर एक ऐसी वो हिम्मत लैके आनी कि वह आके तुहाडे नाल गल कर सके, उस समाज के विच विचरन लई अपने आप नूं खड़ा कर सके, ये काम जिहड़ा हैगा साडा ट्रस्ट कर रहा। मैम जिस तरह कई NGOs करदी आ इहदे होके जिहड़े समर्थ ने बच्चे या कुछ करना चाहते हैं उसकी जॉब कराओगे जी, कई NGOs ने कैंप लवादियां ने जिदा सिलाई का कैंप लगा लिया, उस तो बाद चुनदियां ने लेडीज़ नूं कि अच्छा कर रही उन्होंने अगर रोज़गार दिंदी है या आजाद ना जिदा मैम ने गल की उन्होंने सिखाते हैं कि इस तरह कराए, कोई इस तरह के कैंप्स भी लगा रहे हो जिहड़े? हाँ मैं दस्सिया जी, असी लगा रहे हैं आने वाले समय के असी सारे जने मिल इकट्ठे मिलकर जी, क्योंकि ट्राई सिटी की जेकर गल करा तो ट्राई सिटी के जिहड़ियां नौकरियां की भरमार है,
लेकिन बच्चे जागरूक नहीं है, औरत बहुत सारिया ने जिन्हें जागरूकता नहीं है कि असी काम किवें करना है, उन्होंने लिए जाके असी रुजगार मेले लावांगे। अज असी अपना जिहड़ा है ये जिहड़ा है तुसी देखिएगा दिशा रुजगार मुहिम का हैल्पलाइन नंबर जिहड़ा है रिलीज़ किया है। इस नंबर नूं जदों तुहाडे मीडिया के राही जदों लोगों तक ये नंबर पहुँचेगा, जदों तक जदों साढ़े को लोग जिहड़े कंटैक्ट करनगे तो अपने आप एक वेव बनेगी, क्योंकि ताकत साडी तुसी हो, तुहाडे तो बिना साड़ी असी कोई भी भावें कदम पुट्टांगे उस तरीके दे नाल मजबूत नहीं हो सकता जिस तरीके नाल होना चाहिए है। तुहाडी मदद दे नाल ये जिहड़ी है मुहिम नूं जिहड़ी मजबूती मिलेगी। अजकल दे टाइम दे विच देखो सोशल मीडिया तो बिना तुसी कुछ नहीं हैगे, साडा जो मैसेज असी देना चाहुंदे आ पब्लिक नूं वो थोड़े थ्रू ही जाएगा। फिलहाल असीं ट्राई सिटी तो कर रहे हैं, पर आन वाले समय के साडा ये मोटिव रहेगा कि असी जिथे जिथे, क्योंकि एक जेकर मीडिया वेव बन गएगी बन जाएगी ना दिशा रुजगार मुहिम, तो फिर पूरे पंजाब नूं कवर करना भी औखा नहीं होएगा। शुरुआती जिहड़े ने कदम पुटने औखे हुंदे ने, फिर जदों एक काफला बन जांदा फिर तां वाहिगुरू आप परमात्मा जिहड़ा हैगा तुहाडे उस कारज दे विच समर्थ हुंदा, तुहाडे नाल खड़ा हुंदा। कई बच्चियां मैं काम करना चाहुंदियां पर पेरेंट्स अलाउ नहीं करदे, उहनां दी काउंसलिंग वास्ते भी उहनां दी काउंसलिंग जी बिल्कुल काउंसलिंग करांगे, उहनां नूं उहनां दे पेरेंट्स नूं समझाउण दी कोशिश करांगे वी हुण जिहड़ा समां बहुत बदल चुक्या है, हुण कुड़ियां ते मुंडियां दे हक जिहड़े ने ओह बराबर ने, जे मुंडियां नूं आजादी है कोई भी काम करन दी तां कुड़ियां नूं क्यों नहीं, है ना। उस जगह दे पेरेंट्स कल नूं सेफ्टी जिम्मेवारी तुसीं लाओगे, तुसीं लै लाओगे। नहीं देखो अजकल जिहड़ा है ना तुसी देखोगे कि डाटा एंट्री का जिहड़ा घर तो बैठ के ही काम बहुत ज़्यादा हो सकते हैं, जिहड़े पेरेंट्स फिर भी रेडी नहीं होंगे कि नहीं असी अपनी बेटी नूं बाहर नहीं भेजना, तो साड़ी कोशिश यह रहेगी कि घर दे विच रह के ही, आपां करोना काल दे विच देखिया कि सारिया ने आपां घरां दे विच बैठ के ही नौकरियां कीतियां ने, है ना, घरां तों ही सारे काम ओपरेट किया। तो अज के समय दे विच बहुत सारे काम जिवें बैंकिंग का काम आ, बैंकिंग का काम बहुत ज़्यादा जिहड़ा डाटा एंट्री का काम रहिंदा, तो उस काम नूं जिहड़ा है घर तों ही जिहड़ा है ओपरेट किया जा सकता, डाटा एंट्री के काम होणगे जां होर बहुत सारे काम हो सकते हैं जिहड़ियां बच्चियां घर दे विच रह के जिहड़ा कर सकदियां ने। लास्ट सवाल हैगा, कई बच्चे की करते हूँ तो कैलीवर उन्होंने भी है पर फाइनैशियली तंग होने करके पेरेंट्स से नहीं उन्हें हैसियत होंगी कि पढ़ा सकन, अगर उस तरह के बच्चे कोई अप्रोच करन ते तुसीं उन्हां दी किस तरीके की हेल्प करोगे। देखो साडे वालों जो फंडिंग साडे कोल होएगी, क्योंकि मैं दस्सिया कि साडे ट्रस्ट नूं जिहड़ी हैगी वित्ती जिहड़ी हैगी कोई भी जिहड़ी चीज़ चलदी आ उहदे लई फंडिंग बड़ी लाजमी हुंदी आ, साडे कोल जिन्ने क फंड होणगे उस हिसाब नाल असीं, इह तां है नहीं कि जे साडे कोल 100 बच्चे आ जांदे असीं 100 दी ही मदद कर सकांगे, जिन्ना क असीं सक्षम होवांगे, जे असीं एक दी मदद कर सकते होए तां एक दी करांगे, दो दी कर सकते होए तां दो दी करांगे। चारों भी अलग-अलग फील्ड तों तुसीं खुद भी टीच कर सकदे हैगे। बिल करते हैं जी बिल्कुल, हाँ जी। कहते दुनिया नहीं कमदिलियां दी, यह रण है पौण सवारां दा, जे नीहां दे विच सिर होवे मुल पै जांदा दीवारां दा। असीं इक कह देखिया गया कि जिदां जनानी लेडी पढ़ी लिखी नहीं होंदी या प्रवासी घरां तों होंदी है ते बच्चे छोटे होंदे या विडो हो जांदी है, उन्हां नूं अपने बच्चे पालने औखे हो जांदे, ते उहदे वास्ते वी तुसीं कुछ करोगे? हां जी, उह साडी हां जी कवर, हां बिल्कुल करांगे। मैं ऑलरेडी ही साडा कई जिहड़े पेंशन स्कीम भी असीं पिछे जे कीती सी, लेकिन ड्यू टू फंड्स असीं उहनूं कंटिन्यू नहीं कर सके, लेकिन जिन्ना क साडे कोल होएगा, पिछे जे तानिया मटू प्लेयर हैगी वॉलीबॉल दी, उस लड़की नूं वी असीं सन्मानित कीता हैगा। मैं बार बार उही कह रही हां कि साडे हथ विच ओह नहीं है, ना तां साडे कोल इन्नी ताकत हैगी आ, ना उन्ने फंड हैगे कि असीं हर एक दी मदद कर सकीए, पर परमात्मा जिन्या दी करवावे असीं सारे ट्रस्ट दे मैंबर्स लगे हां जी लगे हां, ते अपने काम दे विच कोशिश करदे हां कि तुहाडे नाल रल के असीं सफल होईए। इह दिशा ट्रस्ट दा इको सब तो वड्डा जिहड़ा उद्देश आ ओह इह आ कि औरत खुशहाल होवे, उसकी आर्थिक खुशहाली जिहड़ी सब जिहड़ी सब तो वड्डी गल। कहिंदे मैनूं मिल गई मेरी पहचान, नवीं दिशा नवीं उड़ान। सो नवें खंभा दे नाल असीं नवीं उड़ान भरन दे लई मेरियां भैणां भी तैयार हो जाण, क्योंकि अपने एक औरत की गल करिए तां औरत दे अंदर बहुत शक्ति है, लेकिन उस नूं पहचानण दी लोड़ है। आओ सारे अगे वधीए अपनी शक्ति नूं पहचानिए, क्योंकि जेकर औरत खुशहाल आ तां फिर समाज खुशहाल है।